हेलो दोस्तों, कैसे हो सारे के सारे। और हम इस गेम में ले लेते हैं ट्रेन नंबर 4, जिसके अंदर पैसेंजर भी बैठे हुए होते हैं और अपना यात्रा कर रहे होते हैं। यात्रा करते हुए बहुत ही तेज़ आंधी और तूफान और बारिश आने की संभावना हो जाती है। यात्रा कर ही रहे होते हैं और अचानक बहुत तेज़ी से बारिश आ जाती है। बारिश भी बहुत तेज़ होती है और आंधी तूफान बहुत तेज़ होती है, जिसमें धूल कंकड़ पत्थर उड़ रहे होते हैं, जिसमें धुंधलापन दिखाई देता। और इस दौरान हम लेते हैं सफ़र का मज़ा।